वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। देश वालों बैठे मौजूदा शासक जिहड़े आ उह हर नवीं सवेर कोई ना कोई नवीं खबर कढ़दे आ। अज एक बयान जारी होया देश दे कानून मंत्रालय वालों कि देश दे अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड जिहड़ा उस दे बारे विच वख-वख रैवां जिहड़ियां उह पहुंचदियां कीतियां जाण, भावें कि इह इक बड़ी वड्डी साजिश है ते इक देश ते थोपण वास्ते एक रस्ता बनाया जा रहा। मैं ये समझदा कि जिहड़े देश नूं जिन्हां लोकां ने याद कराया वो लोगों ने की यूनिफॉर्म सिविल कोड लई याद कराया सी, वो याद कराने वाले लोग वख-वख धर्मां दे सन, वख-वख बोलियों वाले सन, वख-वख संस्कृति वाले सन, वख-वख अपनियां जिहड़ियां परंपरावां दे नाल संबंधित सन। उन्हां लोगों ने देश याद कराया। इतिहास की किताब का पन्ना अज भी बोल के दसदा कि जदों सिखां ने गुरद्वारा दे आजाद करन लई जिहड़ी लहर चलाई सी ते चाबियां दा मोर्चा जित्तिया सी उदों इह गल देश दे लीडरां ने इह गल कही सी कि सिखां नूं इक ऐसा खिता दित्ता जाएगा जिहदे विच सिखां दे बोलबाले जिहड़े आ उह आजाद रूप विच जिहड़े प्रफुल्लित हो सकणगे। तो अज असीं समझ रहे हां कि इह देश दे शासक देश नूं जिहड़ा नारा लाया जा रिहा हिंदू राष्ट्र दा उस नूं फलीभूत करन लई एक यूनिफॉर्म सिविल कोड की गल कर रहे हैं। यह देश अनेकता के तौर पर ही जाने जाता सी, अनेकता ही इस देश की शान सी, वख-वख बोलियां इस देश का माण सी, वख-वख संस्कृति जिहड़ी आ इस देश की शोभा सी। सो अज जिहड़ा ये खेत्र जिहड़ा लिया जा रहा है जिहड़ा कानून लिया जा रहा है जां रह ली जा रही है ये मैं समझदा कि अपने आप दे विच इस देश नूं तोड़न की जिहड़ी प्रक्रिया वा। सो उस तोड़न की प्रक्रिया दे विच जिहड़े खास तौर पर सिखां ने अपना रोल जिहड़ा वो तुहानूं दस ही दिता। सो श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी वालों इस दे खिलाफ अपना मत दिता गया। सो यूनिफॉर्म सिविल कोड देश नूं गुलाम बनाउण वास्ते वाले पासे चल रहा क्योंकि ये एक थोपी हुई जिहड़ी आ कानून होएगा जिहनूं देश दे बहुत गिणती लोग जिहड़े आ उह समझणगे नहीं। मैं तां इही गल कहांगा कि इत्थे रायशुमारी कराई जाए, जिहड़े लोग इस यूनिफॉर्म सिविल कोड दे नाल संबंधित ना होण उन्हां नूं देश तों वख कर दिता जाए, उन्हां नूं याद कर दिता जाए। इसे नाल ही यूनिफॉर्म सिविल कोड जिहड़ा उस फलीभूत हो सकता है, नहीं तो यह जिहड़ी शरारत है ये देश नूं वंडण दे नाल तुरेगी ना कि देश नूं आजाद हस्ती रहण दे पासे।